गुड मॉर्निंग ऑल ऑफ यू चिल्ड्रेन, आई होप ऑल ऑफ यू विल बी गुड एट होम. चिल्ड्रेन, ऑन सैटरडे आई हैव टोल्ड यू वी विल स्टार्ट न्यू चैप्टर ऑन मंडे. ओके, तो टेल मी विच डे इज टूडे. विच डे इज टूडे? Yes, today is Monday. Today is Monday and today I am going to start new chapter, action words. Which chapter? Today we will read action words. आपने ये chapter पहले English में पढ़ा होगा, तो today we will read this chapter in science. Let's start action words. बेटा, what is action words? Action words, it means किसी भी काम का होना. Okay? किसी में act हो रहा है, काम का होना, it's also action. तो first action word you can see on your screen. You can see first action word going. Which word? Going. G-O-I-N-G. Spelling is also very easy. Learn the spelling of go and add ing in this spelling. Spelling of go is G-O and add ing. G-O-I-N-G. Going. Going means jana. In this action word, you can see two pictures, okay? And in both pictures, you can see first picture, children are going and second picture, man is going. So it means jana, okay? Children, in action word, first we will read small and easy words. Okay, next word is coming. All these words are very easy in speaking. तो बच्चों, बोलने में भी ये word आपको use करने हैं, क्योंकि action word बच्चे बहुत जल्दी सीखते हैं and all these words are very easy in speaking. तो try to make small sentences and try to speak it. Okay, second action word you can see coming. Coming, it means Anna. So you can see the picture of boy. And in this picture, you can see boy is coming. Okay? What is the spelling of coming? C-O-M-I-N-G. C-O-M-I-N-G. Coming. Coming, it means Anna. Next picture, you can see स्टैंडिंग. चिल्ड्रेन, हमेशा क्लास में मैम बोलती है ना स्टैंड अप. स्टैंड मीन्स खड़े होना. स्टैंड मीन्स खड़े होना. मैम यूज करती है ना स्टैंड अप, सिट डाउन. स्टैंड मीन्स खड़े होना और सिट मीन्स बैठना. ओके, तो हेयर यू कैन सी द वर्ड स्टैंडिंग. स्टैंडिंग मीन्स खड़े होना. तो यू कैन सी द पिक्चर ऑफ बॉय एंड इन दिस पिक्चर बॉय इज स्टैंडिंग. And try to speak in English, okay? Try to speak in English. You can say boy is standing in this picture. बेटा, इस टाइप से छोटी छोटी लाइन इंग्लिश में आप बोलना स्टार्ट कर दो. आप बोल सकते हो. एक्शन वर्ड्स बहुत ईजी होते हैं बोलने में. बच्चे सबसे पहले एक्शन वर्ड्स बोलते हैं. तो ट्राई टू स्पीक. ओके, स्टैंडिंग इट मीन्स खड़े होना. नेक्स्ट क्लैपिंग. Clapping, all of you know it. Clapping, it means ताली बजाना. You can see the picture of child and in this picture, child is clapping. In this picture, child is clapping. So what is the spelling of clapping? C-L-A-P-P-I-N-G. First you will learn the spelling of clap. C-L-A-P-P.
देन यू विल एड आई एन जी. तो सी एल ए डबल पी आई एन जी, क्लैपिंग. क्लैपिंग मीन्स ताली बजाना. नेक्स्ट यू कैन सी ईटिंग. आई नो ऑल ऑफ यू नो अबाउट इट. ईटिंग सारे बच्चे जानते हैं. वट मीन्स ऑफ ईट. ईट मीन्स खाना. तो इन दिस पिक्चर यू कैन सी द गर्ल इज ईटिंग फ्रूट. द गर्ल इज ईटिंग फ्रूट. ईटिंग मीन्स खाना. तो वट यू विल डू इन दिस. हाउ कैन यू मेक द सेंटेंस इन दिस एक्शन वर्ड. यू कैन मेक वेरी इजी सेंटेंस. यू कैन से आई एम ईटिंग, द गर्ल इज ईटिंग, द बॉय इज ईटिंग, ओके, मामा इज ईटिंग. तो यू कैन मेक इजी इजी सेंटेंसेस. ओके, ट्राई टू मेक इजी इजी सेंटेंसेस एंड ट्राई टू स्पीक. ओके, ईटिंग, वॉट इज द स्पेलिंग ऑफ ईटिंग. EATING, eating. EATING, eating. Next picture you can see reading. And all of you know very well. Reading means padhna. Hai na? What is the spelling of reading? READING. You can see the picture on your screen. Try to make the sentence. सारे बच्चे picture देख के sentence बना के बोलने की कोशिश करो. आप इस picture को देख के क्या कहोगे English में? बेटा try to make. Okay, I'm telling you. In this picture, you can see the girl is reading. The girl is reading. ओके, रीडिंग मीन्स पढ़ना. वट इज़ द स्पेलिंग ऑफ रीडिंग. रीड की स्पेलिंग में आई एन जी ऐड करेंगे. स्पेलिंग ऑफ रीडिंग इज READING, रीडिंग. बेटा एक्शन वर्ड से छोटे छोटे सेंटेंसेस बना के आप बोलना स्टार्ट करो, क्योंकि स्पीकिंग में सबसे पहले बच्चे यहीं से बोलना स्टार्ट करते हैं. इसलिए मैंने आज आपको और बताया कि आप छोटे छोटे, जैसे आई एम गोइंग, यू आर कमिंग, है ना, ही इज स्टैंडिंग, ओके, गर्ल इज रीडिंग, आई एम ईटिंग. तो यू कैन मेक स्मॉल स्मॉल सेंटेंसेस फ्रॉम द एक्शन वर्ड्स. इट्स टाइम टू होमवर्क. आई होप ऑल ऑफ यू गॉट द एक्शन वर्ड्स. इट्स टाइम टू होमवर्क. वॉट विल यू डू इन द एक्शन वर्ड? ओके, यू हैव टू राइट ऑल एक्शन वर्ड in three times. You have to write all action words three times in your science copy. आपको क्या करने हैं, जितने मैंने action word आपको दिखाए हैं वो अपनी copy में three times लिखने हैं. No need to make the picture. Okay? अभी आपको action word का picture नहीं बनाना है, वो मैं आपको बाद में बताऊँगी. तो आज मैंने आपको क्या homework दिया, जो action word जिनके pictures मैंने दिखाए हैं उनकी आपको सिर्फ स्पेलिंग लिखनी है. हाउ मेनी टाइम्स? थ्री टाइम्स. कितने बार लिखनी है स्पेलिंग? थ्री टाइम्स. व्हाट विल यू डू? यू हैव टू राइट द स्पेलिंग ऑफ ऑल एक्शन वर्ड्स थ्री टाइम्स इन योर साइंस कॉपी. डोंट मेक द पिक्चर्स. इट्स योर टुडेज होमवर्क. आई एम रिपीटिंग ऑल एक्शन वर्ड अगेन. यू विल राइट द स्पेलिंग ऑफ गोइंग थ्री टाइम्स. नेक्स्ट यू विल राइट द स्पेलिंग ऑफ कमिंग three times, standing three times. Next you will write the spelling of clapping three times in your science copy. Next you will write the spelling of eating three times and reading also three times. You have to write the spelling in your science copy. It is your today's work. Okay, thank you. Have a nice day.